कहाँ पर दर्द है? पूरा यहाँ से? कितने दिन हो गए? 13 दिन हो गए। ठीक। ऐसा चल लेती थी आप पहले? बिल्कुल नहीं चल पा रही थी। आप 13 दिन से क्या क्या कर पा रही थी? हाँ। खाना भी हम ओंधे होके खाते थे। अब आज पहला दिन है आपका, इतना चलने लगी?